Welcome everyone to a new video. So this video is going to be the part 2 of the video which I made on aromatic heterocycles, part 1, which is chapter 29 from the Claydon book. In the last video I discussed about the chemistry of the pyridines and its analogs. So in this video I'm going to talk about the 5-membered aromatic heterocyclics, in which they talk about its electrophilic substitution reaction. So in the chapter 29 chapter, they are basically talking about the pyrrole, furan and the thiophene. So in this video, we are going to talk about this particular chemistry. Okay, so let's start the video. So they start the chapter, they start this particular section by saying how reactive pyrrole is towards the electrophilic substitution reaction. Especially agar aap iska bromination kare in ethanol, and you are doing the reaction at 0 degrees, matlab kaafi low temperature ke upar aap react kar rahe hain pyrrole ko. So what do you observe is the formation of tetrabromopyrrole, matlab aapka tetrabromination ho jata hai pyrrole ka. So which goes to show how reactive pyrrole is towards the electrophilic substitution. And then what they do is this, we are basically comparing the reactivity of pyrrole to the pyridine jo humne peeche baat kari, and they say that जब हम पिरिडीन का रिएक्शन करते हैं, ब्रोमिनेशन करते हैं इन एथेनॉल, एंड आई थिंक अगेन एट 0 डिग्री सेल्सियस, सो हियर व्हाट वी गेट इज वी गेट द पिरिडीनियम ब्रोमाइड. सो दिस इज व्हाट वी गेट, ऑल्दो यहां पर हम इसको एज यूज करेंगे एज अ सोर्स ऑफ ब्रोमीन फॉर द एरोमेटिक ब्रोमिनेशन, उसकी तरह यूज कर सकते हैं. बट आप क्लियरली देख सकते हैं, हमने बोला था पिरिडीन्स आर नॉट गुड फॉर इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन, पिरिडीन नहीं होते, जबकि पायरोल आप देख सकते हैं कितने ज्यादा रिएक्टिव है. ठीक है, जो अदर प्रॉब्लम आपका जो पायरोल का है, दे टॉक अबाउट दैट अंडर एसिडिक कंडीशन इट अंडरगोज पॉलीमराइजेशन. एसिडिक कंडीशन दिस अंडरगोज पॉलीमराइजेशन. व्हाट हैपेंस इज बेसिकली जब आप इसके अंदर एसिड डालते हैं कोई भी, सो व्हाट यू हैव इज एन एसिड हियर, the lone pair of electrons, they come here, this goes here and this attacks. So what do you form is this, yahan par aapka hua ye, theek hai, aur hydrogen hydrogen, this is plus. Aapka jo next aapka jo pyrrole hai, it exactly does the same, it comes here and it is going to attack. So aap clearly dekh sakte hain ki two units aapas mein combine hoke this polymerization continues. So this just goes to show you how reactive pyrroles are. Uske baad jo one of the most important reactions of pyrrole that they are talking about, that reaction is called Wilsmeyer-Heck. Wilsmeyer reaction. This is, they are calling it Wilsmeyer reaction, but this is also called the Wilsmeyer-Heck reaction. So this is nothing but the formylation reaction. Formylation using POCl3 and DMF. मतलब जब आप इसका रिएक्शन कर रहे हैं POCl3 और डायमिथाइल फॉर्मामाइड के साथ, सो व्हाट डू यू ऑब्जर्व इज द सब्स्टिट्यूशन ऑफ एल्डिहाइड ग्रुप एट द पोजीशन नंबर 2. पायरॉन की जो पोजीशन नंबर 2 है उस पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बहुत फास्ट होता है. सो इट इज पोजीशन नंबर 2 एंड पोजीशन नंबर 4. अगर लेट अस सपोज पोजीशन नंबर 2 एंड पोजीशन नंबर 4 आर ऑक्यूपाइड, ये दोनों की दोनों फील्ड है, तो आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पोजीशन नंबर 3 एंड पोजीशन नंबर 4 के ऊपर होता है. ठीक है, 2, 3, 4, 5, वैसे इन जनरल 2 एंड 5 पे अगर ये दोनों फील्ड है तो 3 और 4 के ऊपर होता है. हम देखेंगे वो बाद में कैसे, बट फिलहाल नाउ लेट अस लुक एट दिस पर्टिकुलर रिएक्शन. सो हियर व्हाट वी हैव इज दिस पर्टिकुलर पायरोल एंड दे आर ट्रीटिंग इट विद डायमिथाइल फॉर्मामाइड एंड POCl3. जैसे कि हमने बोला था कि इट अंडरगोस फॉर्मुलेशन एट पोजीशन नंबर 2, बिकॉज दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ Wilsmeyer-Heck रिएक्शन विच इज यूज फॉर द फॉर्मुलेशन ऑफ पिरोल्स. मतलब पिरोल्स का, जैसे कि मैंने बोला, बाकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन तो काफी ज्यादा पॉलीमराइज, जैसे ब्रोमिनेशन के केस में आपने देखा कि टेट्रा ब्रोमिनेशन है और पॉलीमराइज हो जाता है अंडर एसिडिक कंडीशन. सो Wilsmeyer रिएक्शन इज वन ऑफ द क्लीनेस्ट रिएक्शन, मतलब आपको केवल सिंगल formulated product milta hai, which is something really really good about this particular chemistry. Now let us look at this particular example. Ye bahut zyada important hai from exam point of view. So let us suppose in an interview or in an exam or somewhere you are given this particular question, that what is going to be the product of this particular compound, iske nitration ka aapka kya product hoga. So what is going to be your answer?
हमको एक चीज क्लियरली पता है कि यहाँ पे हमारा पिरिडीन है, और हमने जैसे की बात करी कि अंडर स्ट्रॉन्गली एसिडिक कंडीशन यू आर यूजिंग नाइट्रिक एसिड H2SO4, दिस इज गोइंग टू गेट प्रोटोनेटेड. अगर आपका ये पूरा का पूरा प्रोटोनेटेड हो गया, सो इट मींस दिस एंटायर रिंग क्या है, पूरी की पूरी डीएक्टिवेट हो चुकी है. सो इसका मतलब यहां पर आपका नाइट्रेशन नहीं हो सकता. सो नाइट्रेशन आपका इस पर्टिकुलर रिंग के ऊपर होगा. सो एट विच पोजीशन द नाइट्रेशन इज गोइंग टू बी, इज इट गोइंग टू बी दिस वन, इज इट गोइंग टू बी दिस वन, और इज इट गोइंग टू बी दिस वन, यहां पर आपका कहां पर कौन सी वाली पोजीशन में नाइट्रेशन होगा. सो द आंसर टू दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज द नाइट्रेशन occurs at this particular position. And why does it happen? इसका please comment करके मुझे बताइए कि why the nitration is taking at this particular position and why not at these two position. इन पे क्यों नहीं हो रहा. So this is the product of the reaction. This is a very important question from, I think jam के अंदर एक question पूछा जा सकता है. You could be given like four options. आपको चार option दिए जा सकते हैं कि जिसके अंदर आपके ऊपर एक nitration आपको यहां दिखा देंगे वो. Okay, so this is going to be one of the product they are going to show you. The other option they are going to give you is this. Okay, the one more option they are going to give you is this. Is like this. So you are going to have option 1, 2, 3, 4. Out of those options, you have to figure out which one is the correct. Correct option is this. So this is a very, very important question. उसके बाद हम बात कर लेते हैं एक और बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन की. सो दिस पर्टिकुलर रिएक्शन इज कॉल्ड द मैनिक रिएक्शन. मैनिक रिएक्शन. सो पायरोल अंडरगो मैनिक रिएक्शन टू गिव राइज टू द प्रोडक्ट. अब अगेन जैसे कि मैंने बोला तो पोजीशन नंबर 2 एंड पोजीशन नंबर 5 दे आर वेरी रिएक्टिव पोजीशन. सो व्हाट यू आर गोइंग टू गेट इज द मैनिक प्रोडक्ट इन दिस पर्टिकुलर केसेस. और अगर आपकी पोजीशन नंबर 2 एंड 5 ब्लॉक है, सो इट इज गोइंग टू टेक प्लेस एट पोजीशन नंबर 3. जैसे कि मैंने बोला, जस्ट कीप दैट थिंग इन माइंड. दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन. मैकेनिज्म आपने इसका पढ़ा होगा. इट्स अ प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड वेरी सिंपल मैकेनिज्म. सो व्हाट यू आर यूजिंग इज बेसिकली डाइमिथाइल एनिलीन एंड फॉर्मल्डिहाइड एंड एसिटिक एसिड. सो क्योंकि आप फॉर्मल्डिहाइड यूज कर रहे हैं और एसिटिक एसिड यूज कर रहे हैं, सो पहला स्टेप इज अ प्रोटोनेशन. दूसरा स्टेप आपका क्या है कि मिथाइलामीन इसके ऊपर रिएक्ट कर रहा है. सो मिथाइलामीन गिव्स राइज टू दिस वन. सो व्हाट यू हैव इज अ हाइड्रोजन एंड ऑन दिस कार्बन यू हैव इज OH. ठीक है. सो ये है आपका हाइड्रोजन, ये आपका हाइड्रोजन. सो हियर द डिहाइड्रेशन इज टेकिंग प्लेस टू गिव यू दिस वन. ओके, इट इज गिविंग यू दिस वन. और आपका जैसे ही हमारा ये फॉर्म होता है, दिस पर दिस इज समथिंग समटाइम्स कॉल्ड एज अ शेनमोजर सॉल्ट और दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज द मैनिच सॉल्ट. जैसे ही आपका ये बनता है, वैसे ही हमें पता टू पोजीशन एक्टिव है. इट अटैक्स अस टू गिव यू द मैनेज प्रोडक्ट. सो दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो मैंने यहां पर डिस्कस करी है फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू एंड फ्रॉम द केमिस्ट्री ऑफ पायरोल एज वेल. ठीक है. अब हमारे ऊपर ये सबसे बड़ा सवाल आता है कि आई हैव सेड दैट पोजीशन नंबर 2 इज रिएक्टिव, राइट? पोजीशन नंबर 2 पे रिएक्शन होगा. अगर वो फील होगा तो 3 पे होगा. ये काफी इंटरेस्टिंग है जानने में कि किस तरह से दोनों की दोनों पोजीशन ही एक्टिव है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के. तो इसको हम एक तरह से इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर भी ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं और जो एक्सप्लेनेशन दिया गया है वो भी हम देखने की कोशिश करते हैं कि व्हाट हैव दे सेड. ओके, सो एज फार एज आपका जो FMO थ्योरी के हिसाब से व्हाट इट सेज इज दैट होमो ऑफ पायरोल, ठीक है, होमो ऑफ पायरोल हैज लार्जर कोएफिशिएंट, हैज लार्जर कोएफिशिएंट एट पोजीशन 2. That is the reason why electrophilic substitution occurs at position 2. This is as per the FMO, उनके हिसाब से. पर अगर हम सिंपल रेजोनेंस या फिर बाकी जब हम इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होता है, व्हाट आर द इंटरप्रिटेड्स दैट वी गेट, उसके हिसाब से समझने की कोशिश करते हैं. So, जब ये इधर की तरफ आया, दिस कम्स हियर. अब यहां पर मैं इसको पोजीशन नंबर 2 के ऊपर अटैक करवा रहा हूं. सो दिस इज एट सेकेंड पोजीशन पर अटैक. सो व्हाट यू जनरेट इज दिस पर्टिकुलर इंटरमीडिएट. सो यू हैव दिस दिस एंड यू हैव दिस एंड यू हैव दिस. ओके, अब अगर इस केस के अंदर अगर आप देखेंगे, this double bond and this double bond, so they are conjugated. ठीक है. So this is called the linear conjugation. Linear conjugation. और अगर हम let us suppose कि अब हम तीसरी position के ऊपर pyrrole का attack करवाते हैं, let us see what sort of a conjugation that we get. In the case of pyrrole, let us suppose this is what is happening. So here it is the third position where the attack is taking place. So position number ये यहाँ आया. Okay, and this is what we get.
इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन दिस वन. अब हम क्लियरली देख सकते हैं कि ऑल तो यहां पर भी हमारा कॉन्जुगेशन है, ठीक है, लेकिन इस कॉन्जुगेशन के बीच में व्हाट यू हैव इज दिस पर्टिकुलर हेट्रो एटम. दैट इज द रीजन व्हाई ये वाले कॉन्जुगेशन को हम क्या कहते हैं, क्रॉस कॉन्जुगेशन. और लीनियर कॉन्जुगेशन इज ऑलवेज मोर स्टेबल देन द क्रॉस कॉन्जुगेशन. ये हमेशा ज्यादा स्टेबल होता है एज कंपेयर टू द क्रॉस कॉन्जुगेशन. सो दैट इज द रीजन व्हाई पायरोल के केस में इट इज फेवर्ड एट टू पोजिशन, पोजिशन नंबर टू. लेकिन अगर वो फिल्ड है तो पोजिशन नंबर थ्री पर भी अकर होता है, ठीक है, उसका यही रीजन है. एंड ओके, सो जैसे कि मैंने लेटर सपोज बोला कि अब अगर पोजिशन नंबर टू बहुत ज्यादा रिएक्टिव होती है तो पोजिशन नंबर टू इज वेरी वेरी रिएक्टिव. सपोज अगर आपको कोई भी पर्टिकुलर रिएक्शन करना है एट सर्टन स्टेज, आप इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि स्टेप नंबर थ्री या स्टेप नंबर फोर या स्टेप नंबर सिक्स के ऊपर मुझे वो करना है, बट हमको पता है कि पोजीशन नंबर टू बहुत रिएक्टिव है, तो कोई ऐसा वे है जिसकी वजह से हम उसको प्रोटेक्ट कर सकें ताकि हम लेटर स्टेज में उसको दोबारा से रीजनरेट करके इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कर सकें. मेरा मतलब क्या है, लेटर सपोज In what I want, what I want to carry out the electrophilic substitution at this particular position, ठीक है? लेकिन उससे पहले मुझे reaction इस position पे करवाना है या इस position पे करवाना है, इन पे position पे reaction करवाना है और मुझे electrophilic substitution end में करना है. So क्या तरीका है उसका? उसका तरीका ये है कि what you can do is basically you can protect the pyrroles as a tertiary butyl esters. मतलब यहां पर हम इसको protect कर सकते हैं as a ester. और यूजली ये वाला एस्टर कौन सा होता है आपका, टर्शियरी ब्यूटिल एस्टर, टर्शियरी ब्यूटिल एस्टर. और बाद में आप क्या कर सकते हैं, इसको इजीली आप जब हाइड्रोलिसिस करेंगे, इसको हम आर वन आर टू आर थ्री जब हम इसका हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आप यहां पे इजीली इस पोजीशन नंबर टू को आप रीजनरेट कर सकते हैं. और वैसा क्यों, बिकॉज टू जो आपके टू पोजीशन के ऊपर आपके जो कार्बोक्सिलिक एस्टर होते हैं, ठीक है, जब आप इसको हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आपको इसको हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आपको क्या होगा, यहां आपका एसिड जनरेट होगा. और टू पोजीशन पे जब भी पायरोल के केस के अंदर आपका एसिड जनरेट होगा, जब भी आपका एसिड जनरेट होगा पायरोल के केस में टू पोजीशन के ऊपर, सो दिस अंडरगोस डी कार्बोक्सिलेशन. ये इमीडिएटली आपको डी कार्बोक्सिलेशन हो जाता है इसका टू गिव यू दिस पर्टिकुलर पायरोल. मतलब अब आपकी ये पोजीशन आपकी फ्री हो चुकी है. नाउ जो पोजीशन नंबर टू इज फ्री, इफ यू विल ऐड एन इलेक्ट्रोफाइल द रिएक्शन इज गोइंग टू टेक प्लेस एट द पोजीशन नंबर थ्री. दिस इज द जनरल प्रॉपर्टी ऑफ पायरोल. व्हेनेवर यू हैव एन एसिड इन केस एट द टू पोजीशन ऑफ अ पायरोल, दिस हैज द प्रोपेंसिटी टू अंडरगो द हाइड्रोलिसिस. ठीक है, उसका मैकेनिज्म प्रिटी स्ट्रेट फॉरवर्ड है आपका उसका. सो जब हाइड्रोलिसिस कंडीशन के अंदर आपका क्या होता है, आपका दिस इज COOH अंडर हाइड्रोलिसिस कंडीशन, दिस इज कमिंग हियर, इट अटैक्स, सो व्हाट डू यू फॉर्म इज दिस. ये सारा का सारा आपका इक्विलिब्रियम में हो रहा है, मतलब पूरे रिएक्शन मीडिया के अंदर ही दिस एग्जिस्ट, एवरीथिंग इज हैपनिंग इन द इक्विलिब्रियम. सो व्हाट यू हैव इज एन एसिड, सो दिस अंडरगोज इक्विलिब्रियम टू जनरेट द कार्बोक्सिलेट एनायन. And this carboxylate anion comes back, okay? And this comes here, it releases this. So what you form is the pyrrole. Aapka pyrrole generate ho gaya. So this is general property of pyrrole, jo ki aapko yaad honi chahiye. Aur kis tarah se hum ise karte hain? By protecting this position number 2 as a tertiary butyl ester. Wo sabse zyada favorable hai. Matlab is position ki aap aisa dekhenge functional group. Exam mein aapko aisa diya ho sakta hai, theek hai? ऑक्सीजन टर्शियरी ब्यूटाइल, दिस इज व्हाट इट कुड बी गिवन. अगर ये आपको गिवन है और रिएक्शन सीक्वेंस में बाद में कहीं पर भी अगर वो हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो आप क्लियरली समझ जाइएगा कि पहले तो आपका एस्टर का हाइड्रोलिसिस होकर एसिड बनेगा, और एसिड जैसे ही बनेगा पायरोल की टू पोजीशन पे है तो टू पोजीशन आपकी फ्री हो जाएगी. सो दिस कुड बी अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इसके ऊपर आपका आ सकता है एग्जाम के अंदर. लेट अस सपोज इसके ऊपर एक क्वेश्चन ही करके देखते हैं, ठीक है. लेट अस सपोज इसके ऊपर एक क्वेश्चन ही कर लेते हैं. सपोज लेट अस सपोज आई हैव दिस एंड दिस इज व्हाट आई हैव इज COO टर्शियरी ब्यूटाइल एंड आई एम फर्स्ट ऑफ ऑल डूइंग दिस HCHO दिस वन एसिटिक एसिड एंड द सेकेंड आई एम डूइंग इज
H through plus, okay. And the third I am doing is DMF POCl3. यही पर हमारा ये question बन गया पूरा का पूरा. So in the first step, what I am doing, जो कि मैंने आपको पहले बोला था कि अगर हमारा पोजीशन नंबर टू क्या है, पोजीशन नंबर तो हमारी पोजीशन नंबर टू हमारी क्या है कि ब्लॉक्ड है. ये पोजीशन हमारी क्या है, और यहां पर चलो मैं मिथाइल लगा देता हूं, ठीक है. लेट अस जस्ट मेक श्योर कि इसको भी ब्लॉक कर दिया हमने. यहां पर मैंने मिथाइल लगा दिया, तो हमको पता पोजीशन नंबर थ्री के ऊपर हमारा क्या होगा, फर्स्ट स्टेप के बाद का प्रोडक्ट क्या होगा हमारा. दिस इज द थिंग मतलब मैनेज रिएक्शन जो कि हमारा हो रहा है. दिस इज दिस सीओ टर्शियरी ब्यूटाइल. बाद में क्या दिखाया उन्होंने, हाइड्रोलिसिस दिखाया. हाइड्रोलिसिस दिखाया तो मुझे क्लियरली पता है इसका जो इंटरमीडिएट बनेगा, जो इसका इंटरमीडिएट बनेगा वो क्या बनेगा, एसिड बनेगा. दिस इज द इंटरमीडिएट दैट वी आर गोइंग टू गेट, जो कि मैंने बोला कि इमीडिएटली अंडरगो, इट विल अंडरगो डीकार्बोक्सिलेशन. और जैसे इसको डीकार्बोक्सिलेशन हुआ, व्हाट यू जनरेट इज दिस पर्टिकुलर कंपाउंड. और लास्ट स्टेप में आप क्या कर रहे हैं, विल्समेयर हैक कर रहे हैं. सो विल्समेयर हैक करने के बाद आपका जो प्रोडक्ट बन गया वो बन गया यहां पर CHO और दिस वन. आई थिंक जो मैंने कॉन्सेप्ट समझाया वो आपको समझ आ गया होगा, इसको एप्लीकेबल कैसे करना है. मुझे यहां पर पहले मुझे विल्समेयर हैक करना था, बाद में मुझे ये करना था. तो दिस इज व्हाट हाउ आई डिड इट. सो दिस इज हाउ क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है मॉडिफाई. नाउ दे आर गोइंग टू टॉक अबाउट द केमिस्ट्री ऑफ द फ्यूरॉन एंड थायोफीन. सो वी नो द रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होता है आपका. पायरोन इज मोर रिएक्टिव देन फ्यूरॉन, फ्यूरॉन इज मोर रिएक्टिव देन थायोफीन. और थायोफीन की सबसे लेस रिएक्टिविटी की रीजन क्या होता है कि आपके जो इसमें लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, दिस हैज दीज आर इन 3p ऑर्बिटल्स. और जो ये सारे के सारे पाई और इलेक्ट्रॉन्स हैं, दे आर इन 2p ऑर्बिटल्स. तो एक तरह से क्या हो रहा है कि 2p ऑर्बिटल का 3p ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप हो रहा है. सो दिस ओवरलैप इज प्रीटी पुअर. ओके, दैट इज द रीजन व्हाई पाई आपका थायोफीन इज लीस रिएक्टिव आउट ऑफ दीस. ये चीज आपको याद होनी चाहिए. दूसरी, लेट अब हम क्या कर रहे हैं, फ्यूरॉन का अगर हम रिएक्शन करेंगे, लेट अस सपोज एसिटिक एनहाइड्राइड एंड ZnCl2, सीएल टू जस्ट लाइक आपका पायरॉल, फ्यूरॉन की भी आपकी टू पोजीशन क्या होती है, रिएक्टिव होती है. सेम रीजन है. सो व्हाट डू यू ऑब्जर्व इज एन एसिटाइलेशन एट पोजीशन नंबर टू. और सपोज इसका अगर आप नाइट्रेशन करेंगे HNO3 H2SO4, तो जिस तरह से इसकी आपकी टू पोजीशन एंड फाइव पोजीशन आपकी एक्टिव है, इसके भी होता है क्योंकि ये पोजीशन हमारी फ्री है. सो द प्रोडक्ट दैट वी आर गोइंग टू गेट इज दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट. ओके, सो दिस इज गोइंग टू बी द प्रोडक्ट. इसके ऊपर भी आपका एक क्वेश्चन बन सकता है, आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है. सिमिलरली थायोपीन को भी अगर आप ट्रीट करेंगे एसिटिक एनहाइड्राइड एंड ZnCl2 100 डिग्री, ये वाला रिएक्शन आपका जीरो डिग्री पे हुआ था. आप क्लियरली देख सकते हैं रिएक्टिविटी की समझ आती है कि जब आप एसिटिक एनहाइड्राइड और लुईस एसिड से आप ट्रीट कर रहे हैं, जीरो डिग्री फ्यूरॉन के केस में रिएक्शन हो रहा है. बट इन ऑर्डर टू कैरी आउट द सेम ट्रांसफॉर्मेशन इन द केस ऑफ थायोपीन, यू हैव टू हीट इट टू 100 डिग्रीज टू कैरी आउट द सेम रिएक्शन. तो इस केस के अंदर भी आपका टू पोजिशन के ऊपर एसिडाइजेशन आपका हो जाएगा. ठीक है, सो दिस इज व्हाट वी हैव टू बी केयरफुल. और दूसरी रिएक्शन जो कि हमारी फ्यूरॉन की बहुत इंपॉर्टेंट है, इट इज दी ब्रोमिनेशन रिएक्शन. लेट अस सपोज अगर आपकी ब्रोमिनेशन रिएक्शन कर रहे हैं इन इंटरनल देख लेते हैं मेथनॉल में, और ब्रोमिनेशन रिएक्शन अगर कर रहे हैं इन अदर सॉल्वेंट्स, ठीक है. अदर सॉल्वेंट्स के अंदर आपका आ जाता है जैसे CCl4 हो गया आपका, ठीक है. और अगर आपका हो गया लेट अस से बेंजीन हो गया, और आपका टॉल्यूइन हो गया, टॉल्यूइन इन सब सॉल्वेंट्स में कर रहे हैं. जैसे आप ब्रोमिनेशन करेंगे अगेन, इसके अंदर व्हाट आर यू गोइंग टू ऑब्जर्व इज अ टेट्रा ब्रोमिनेटेड प्रोडक्ट, और उसके अलावा काफी सारे मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स, टेट्रा ब्रोमिनेटेड प्लस अदर प्रोडक्ट्स. इट मींस देयर इज अ लॉट ऑफ जंक मटेरियल दैट यू गेट इन दिस पर्टिकुलर रिएक्शन. बट जो मैं आपका ध्यान लाना चाहता हूं वो इस पर्टिकुलर रिएक्शन की तरफ लाना चाहता हूं, बिकॉज दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन. जब आप भी आप फ्यूरॉन का ब्रोमिनेशन करते हैं, व्हाट यू एंड अप गेटिंग इज द फॉर्मेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर कंपाउंड. इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं OME. इसका मैकेनिज्म हम भी देखेंगे, बट एक तरह से क्या है अगर हम इतने पार्ट को देखें, सो दिस इज नथिंग बट एन एसिटल, ठीक है. एक तरह से एसिटल है अगर हम इसको देखें, और अगर हम इसका किसी तरह से अगर हम इसको हाइड्रोलिसिस कर दें, सो दिस कुड बी अ वेरी वेरी गुड सोर्स फॉर दिस पर्टिकुलर डाइएल्डिहाइड. कई रिएक्शंस के अंदर सिस डाइएल्डिहाइड ये वाला बनाना काफी डिफिकल्ट होता है, ये वाला डाइएल्डिहाइड सिस वाला. बट अगर आप इसका हाइड्रोलिसिस करेंगे, दिस इज सो अनस्टेबल दैट दिस कैन नॉट बी आइसोलेटेड. ये काफी अनस्टेबल होता है, ठीक है. ये आ गई यहां तक की केमिस्ट्री.
अब हम बात करते हैं कि किस तरह से आपका फ्यूरॉन से आपका ब्रोमिनेशन इन प्रेजेंस ऑफ मेथेनॉल हाउ दिस इज हैपनिंग. सो फर्स्ट स्टेप उसी तरह से आपका ब्रोमिनेशन है. सो व्हाट यू हैव इज ब्रोमीन. ब्रोमीन यहां आया कराई से. सो व्हाट यू हैव इज दिस ब्रोमीन एच प्लस. तो आपका जैसे ही ये प्लस जनरेट हुआ हमारा क्या है कि मेथेनॉल इट बिहेव्स लाइक एन न्यूक्लियोफाइल. इट अटैक्स इट रिलीजेस दिस. सो व्हाट यू फॉर्म इज दिस OME here, bromo H. Next step में आपका क्या होता है कि this comes here, bromine leaves. So again आपका यहां से यहां पर क्या बना आपका this so फिर से आपका क्या हुआ methanol ने इसके ऊपर attack किया यहां पर. ठीक है, to give you the formation of this particular intermediate जो कि hydrolysis करके ये बन जाता. अब रीजन क्या है, रीजन क्या है व्हाई आई सेड दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन, क्योंकि इसके ऊपर बेस्ड देयर इज अ नेम रिएक्शन व्हिच इज कॉल्ड दी कमेटोलिज ऑक्सीडेशन. इसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं, आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूं, क्योंकि अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आया तो आप उसको क्रैक कर पाए. ठीक है, ये बुक में नहीं दिया हुआ, ये थोड़ी एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो आपको बता रहा हूं. So, जो नेम रिएक्शन बेस्ड है इस पर्टिकुलर केमिस्ट्री पे दैट इज कॉल्ड दी कमेटोविज रिएक्शन, और इसका दूसरा नाम आपका कमेटोविज ऑक्सीडेशन भी है. सो इन दिस पर्टिकुलर केमिस्ट्री व्हाट हैपेंस, फ्यूरॉन इज ऑक्सीडाइज्ड टू डाइहाइड्रोपायरॉन. सो हमने जो पीछे फ्यूरॉन डिस्कस किया था, व्हाट वी डिस्कस इज अ सिंपल फ्यूरॉन. अगर इसको ब्रोमीन से ट्रीट करते हैं मेथेनॉल, सो व्हाट वी गेट इज दिस पर्टिकुलर, ओके दिस पर्टिकुलर एसिटल. ठीक है, ये पर्टिकुलर एसिटल मिलता है हमको. इसके अंदर डिफरेंट क्या होता है, इसके अंदर तो ओनली डिफरेंस इज व्हाट इज व्हाट यू हैव इज दिस बेंजीलिक अल्कोहल. मतलब इस पोजीशन के ऊपर एक सब्स्टिट्यूशन होता है, व्हिच सब्स्टिट्यूशन हैज टू बी आपका बेंजीलिक अल्कोहल ही होना चाहिए. कंडीशन कौन कौन सी है, अगर आप इसको ब्रोमीन एंड मेथेनॉल के अंदर ट्रीट कर रहे हैं, अगर आप इसको एनबीएस एनब्रोमोसक्सिनामाइड से ट्रीट कर रहे हैं, या अगर आप इसको एनसीपीबीए से ट्रीट कर रहे हैं, ठीक है, मेटाक्लोरोपरबेंजोइक एसिड से, तो व्हाट यू गेट इज एग्जैक्टली द सेम टाइप ऑफ रिएक्शन टेक्स प्लेस. मतलब इसका मैकेनिज्म हमने पीछे देख लिया, तो ओनली एडिशन इज दैट व्हाट यू हैव इज दिस CH2OH एडिशनल. अब वो क्या करते हैं, आपका जैसे ही ये इंटरमीडिएट आपका बनता है इन सीटू अंडर द रिएक्शन कंडीशन, अगर आप उसके अंदर डाइल्यूट H2SO4 डाल देते हैं, एसिड डालते हैं, सो व्हाट यू आर डूइंग इज बेसिकली जैसे मैंने बोला इसका, अगर यहां पर अगर आप हाइड्रोलिसिस करने की कोशिश करेंगे तो आपको ये एल्डिहाइड मैंने बोला था कि आपको मिलना चाहिए, बट दिस इज वेरी अनस्टेबल. तो यहां पर वो हाइड्रोलिसिस ही कर रहे हैं, जैसे वो हाइड्रोलिसिस करते हैं एक तरफ आपका तो आपको एल्डिहाइड मिल जाता है, लेकिन दूसरी साइड अब आपको क्या मिलता है इंस्टेड ऑफ एल्डिहाइड, क्योंकि सब्स्टिट्यूशन है, व्हाट यू गेट इज द कीटोन एंड दिस पर्टिकुलर अल्कोहल. एंड एज सून एज आपका जैसे ही इंटरमीडिएट बनता है, ये वाला इंटरमीडिएट क्या करता है, इट अटैक्स द एल्डिहाइड टू गिव यू दिस पर्टिकुलर टेट्राहाइड्रो पायरॉन. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो कि एग्जाम के अंदर आपको पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल. अब इसका जो दूसरा वेरिएशन है वो क्या वेरिएशन है, इंस्टेड ऑफ बेंजिलिक अल्कोहल यू कैन हैव इज़ द बेंजिलिक एमीन, और यहां पर बेंजिलिक एमीन क्या होगा, इट विल बी प्रोटेक्टेड एज अ सीबीजी प्रोटेक्शन से प्रोटेक्टेड होगा. अगर आप उसको एमसीपीबीए से ट्रीट कर दें इन सेम पॉट, व्हाट यू गेट इज द टेट्राहाइड्रो पायरॉन. यहां पर पायरॉन नहीं है क्योंकि यहां पर आपका ऑक्सीजन की जगह एनसीबीजी आ जाएगा. सो दीज टू आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, और ये बुक में डिस्कस नहीं किए गए हुए हैं, बट दीज आर वेरी रिलेटेड टू द केमिस्ट्री जो हमने अभी पढ़ रहे हैं इस बुक में. सो मैंने सोचा आपको इसके बारे में बता दूं थोड़ा सा, ताकि एग्जाम में अगर ये आए तो आप इस क्वेश्चन को इजीली टैकल कर सके. ठीक है, सो नाउ लेट अस लुक एट द फैक्ट कि अगर हमको ये एल्डिहाइड जनरेट करना हो, हमने इस केस में बोला कि काफी मुश्किल होता है, क्या हम इसको जनरेट कर सकते हैं, आर देयर एनी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स दैट कैन डू दैट, देखते हैं हम. सो अगर आप अपने जो फ्यूरॉन है, फ्यूरॉन को अगर हम ट्रीट करेंगे डाइमिथाइल डाइऑक्सिरेन से, विच इज अ वेरी वेरी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, दिस इज अ वेरी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, अगर आप इससे ट्रीट करेंगे सो दिस कैन बी फॉर्म्ड इन सीटू. आपका एल्डिहाइड क्या होगा, हमने जैसे बोला ऑक्सीडेशन के दौरान क्या हो रहा है, दिस इज द एल्डिहाइड दैट यू आर फॉर्मिंग. So this is formed in C2. जैसे ही आपका ड्यूरिंग रिएक्शन कंडीशन फॉर्म हुआ, सो व्हाट यू डिड सेपरेटली, आपने कार्बेनियन जनरेट किया इस वाले का ट्राइफिनाइल फॉस्फेट, इसका ऑब्वियसली इसका जो कॉरस्पॉन्डिंग आपका वो ये होगा. ठीक है, इसके अंदर एनबोटिल लिथियम डाल के
वो जनरेट करेंगे. एनबोटिलिथियम भी नहीं, इसके अंदर तो आपने शायद एलडीए डाला होगा. ठीक है, एनबोटिलिथियम अगेन क्यों मैंने यहां पर नहीं लिखा, उसको आपको पता होना चाहिए. एनबोटिलिथियम क्या, आपका एल्डिहाइड है. एनबोटिलिथियम काफी रिएक्टिव है और इट कैन एड ऑन टू दी एल्डिहाइड, सो इट कैन नॉट बी एलडीए. इट कैन नॉट बी एनबोटिलिथियम, इट हैज टू बी एलडीए और एलआईएचएमडीएस, मतलब आपके बल्की बेस और एलआईटीएमपी, इस तरह के बेस इसको एब्स्ट्रैक्ट करने के लिए. सो जैसे ही एब्स्ट्रैक्ट हुआ वैसे ही आपके एल्डिहाइड के ऊपर ये आपका एड हो जाएगा टू गिव यू दिस पर्टिकुलर कंपाउंड. और जैसे ही आपका ये बनता है, जैसे ही आपका ये बनता है, दिस क्विकली, क्योंकि यहां पर सिस है, दिस क्विकली आइसोमराइजेस टू गिव यू दी ट्रांस. आपको ये ट्रांस वाला मिल जाता है इस पर्टिकुलर केस के अंदर. सो यू कैन फॉर्म दिस, बट डाइमिथाइल डाइऑक्सिनेन से जब आप इसको ऑक्सीडेशन करते हैं तब. So, अगर हम देखें अब फ्यूरान के, लेट अस सपोज व्हेनेवर फ्यूरान के केस के अंदर यू हैव अ सब्स्टिट्यूशन एट पोजीशन नंबर 2 एंड पोजीशन नंबर 5. अगर हम इसको क्लोजली देखें, दे कैन बी इजीली हाइड्रोलाइज. अगर मैं इसको हाइड्रोलिसिस करूं इसका, ठीक है, दे कैन बी इजीली हाइड्रोलाइज, क्योंकि दीज आर नथिंग बट इन अ वे दे बिहेव मोर लाइक एन इनॉल ईथर. दे बिहेव मोर लाइक एन इनॉल ईथर्स. इनॉल ईथर्स क्या होते हैं हमारे, इनॉल ईथर्स ऐसे होते हैं ना, राइट, इनॉल ईथर हमारे यही तो होते हैं. दिस इज व्हाट द इनॉल ईथर्स आर. यहां पर भी वही हमारा रीअरेंजमेंट है. सो व्हेन यू हाइड्रोलाइज द 2,5 डाई सब्स्टिट्यूटेड फ्यूरॉन्स, व्हाट दे गिव यू इज बेसिकली दे गिव यू डाई कीटो. जब हम इसका हाइड्रोलिसिस करते हैं दे गिव यू डाई कीटो. सो एक तरह से हम बोल सकते हैं कि 2,5 डाई सब्स्टिट्यूटेड फ्यूरॉन्स आर द मास्क सोर्स ऑफ 1,4 डाई कीटोन्स. Done for diketo. So these are mass source of 1,4 diketo. Let us suppose अगर आप कोई भी disconnection कर रहे हैं, कोई भी अगर आप molecule बना रहे हैं, और अगर आपको उस molecule के अंदर what you have is 1,2,3,4 diketo है अगर आपका, तो आप अपने reaction के अंदर आप furan से भी start कर सकते हैं. ठीक है, क्योंकि उससे आपको क्या मिल जाएगा, 1,4 position पर diketo आपको पता है hydrolysis condition में आप generate कर सकते हैं. सो फर्स्ट स्टेप के अंदर हमारा क्या होगा, फर्स्ट स्टेप इज सिंपल, हमारा दिस बॉन्ड्स हैव कम हियर. जैसे कि मैंने कमेटोविच ऑक्सीडेशन के, कमेटोविच रिएक्शन के केस में हमने बताया जहां पर OMUA भी बनता है, सिमिलरली वैसे ही बनेगा. सो एज सून एज दिस इज फॉर्म द मिथेनॉल इज गोइंग टू अटैक. सो व्हाट वी फॉर्म इज दिस हेमीएसिटल मिथॉक्सी हेमीएसिटल CO2ME. और नेक्स्ट स्टेप में आपका क्या हुआ, ये इधर आया, इस पर अटैक कर दिया. सो व्हाट वी हैव इज दिस पर्टिकुलर हेमीएसिटल, सेम इस केस के अंदर हुआ, मेथनॉल कम्स हियर इट अटैक्स. सो व्हाट यू फॉर्म इज दिस हेमीएसिटल. नाउ जो इस सबसे ज्यादा की स्टेप है इस पर्टिकुलर रिएक्शन के अंदर, वो आपका क्या है, इस केस के अंदर आपका क्या होता है. इस केस में आप जनरली जस्ट टू गेट द फाइनल प्रोडक्ट, व्हाट इज हैपनिंग इज दिस द माइग्रेशन ऑफ डबल बॉन्ड दैट इज टेकिंग प्लेस इन दिस पर्टिकुलर केस. सो आपका जो डबल बॉन्ड है आपका इधर माइग्रेट हो जाता है, दिस इज व्हाट हैपेंस. सो देयर इज अ माइग्रेशन ऑफ डबल बॉन्ड under acidic condition, it is happening in this particular case. This is what happens under acidic condition, because what we are taking is an acid, so double bond migrates. So what you get is this OME. So in the next step, what is happening, this comes here and this attacks here. So what do you form is this
particular species. पॉजिटिव, ठीक है. उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि दीज लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑन ऑक्सीजन दे कम हियर एंड दे ओपन द रिंग. ये रिंग आपकी ओपन हो जाती है. सो व्हाट डू यू फॉर्म इज दिस दिस एस्टर हियर. सो व्हाट यू हैव इज दिस पर्टिकुलर OMe, एक दो CO2Me, और यहां पर क्या एक दो बिकॉज दिस इज नथिंग बट दिस इज एन एस्टर. अब आपका आपका हमारा नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या होता है, दिस इज प्रोटोनेटेड, सो सॉरी दिस इज मिथाइल. ओके, सो व्हाट हैपेंस, देयर इज अ डीमिथाइलेशन टेक्स प्लेस अंडर द हाइड्रोलिसिस कंडीशन. दिस इज जस्ट गेट्स क्लीव्ड टू गिव यू द डिजायर्ड प्रोडक्ट, फाइनल प्रोडक्ट. ओके, ये अंदर हाइड्रोलिसिस कंडीशन के अंदर ये आपका ब्रेक हो जाता है टू गिव द डिजायर्ड प्रोडक्ट. व्हेन दे आर सेइंग दैट hydrolysis condition, this is mostly like you are using H2SO4 या HCl वो use कर रहे हैं, और HCl और H2SO4 आपको पता है कि this is nothing but it is HCl आपका 37% in water होता है, H2SO4 is 95% if I am not wrong. So there is some water in the reaction, so that water is what is carrying out the hydrolysis of this to give you the desired product. बहुत interesting mechanism है, and the most important step in this particular reaction मैकेनिज्म के अंदर वो ये है जब आपका ये डबल बॉन्ड इज माइग्रेटिंग. ठीक है, अगर डबल बॉन्ड आपका माइग्रेट नहीं होगा तो यू कैन नॉट गेट द फाइनल प्रोडक्ट. इट इज ओनली बिकॉज ऑफ द डबल बॉन्ड माइग्रेशन दिस फाइनल प्रोडक्ट इज फॉर्मिंग. बट ये मेरा वर्जन ऑफ मैकेनिज्म है, दिस डजंट हैव टू बी करेक्ट. अगर आपको लगता है कि देर इज सम अदर वे यू कैन फॉर्म द फाइनल कंपाउंड विच साउंड मोर लॉजिकल देन दिस, then I can assure you, share it with me on my email ID जिसका description link के अंदर है. You can share your ideas. I always welcome ideas from the student because उसी से हम दोनों आपस में improve होंगे, आप भी improve होंगे, मैं भी improve होंगा. So if you have a better mechanism than this, please share it with me. Okay? आगे बढ़ते हैं next example की तरफ. यहां तो हमने बात करी थी कि furan, this is nothing but अब यहाँ पे आपको कह रहा है this was a mass source of 1,4-dikeno. This is a very very important example, जैसे कि मैंने बोला from exam point of view as well, बहुत important example है. अगर हम इसकी जगह हम thiophene लेंगे, thiophene का भी वैसे ही आप कर सकते हैं पूरा का पूरा mechanism. Let us suppose in the case of thiophene, what you have is this thiophene. So आप पहले क्या कर रहे हैं इसका COCl3 1 SnCl4, ठीक है, फ्रिडलक्राफ्ट एसाइलेशन कर रहे हैं आप R2CO CL SnCl4. सो इसका मतलब आप क्या कर रहे हैं, इसके 2 और 5 पोजीशन के ऊपर कर रहे हैं R1 R2. इस उसको केसेस के अंदर फ्यूरान के केस में तो हमने क्या किया, हाइड्रोलिसिस किया. इस केस के अंदर हमें डीसल्फराइजेशन करना है, व्हाट डू वी डू इज बेसिकली वी यूज रेनेनिकल. जब हम यूज करेंगे डीसल्फराइजेशन, सो व्हाट यू हैव इज 1, 2, 3, 4, 5, 6. सो यू हैव 1,6 डाइकीटो इफ यू ट्रीट विद इन द केस ऑफ दी हमारा ये कौन सा होगा, हमारा थायोफीन के केस के अंदर इफ यू कैरी आउट दिस पर्टिकुलर ट्रांसफॉर्मेशन. ठीक है, नाउ लेट अस लुक एट दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू. ठीक है, इसका मैकेनिज्म अगेन, इस वीडियो को देखने से पहले कोशिश कीजिए आप इसका मैकेनिज्म लिखने की. आप वीडियो पॉज कर सकते हैं, मैकेनिज्म ट्राई कर सकते हैं. सो दिस इज द फ्यूरॉन एंड दिस इज द अल्कोहल. व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर सब्जेक्टिंग टू एसिडिक कंडीशन. दिस इज द प्रोडक्ट दैट वी आर गेटिंग. हाउ कैन वी गेट देयर, सबसे पहला स्टेप तो हमारा व्हाट वी आर गेटिंग इज अल्कोहल. सबसे पहला स्टेप तो मैकेनिज्म अगर हम ड्रॉ करने की कोशिश करें इसका, आपका ये स्टेप हो गया. सो व्हाट यू हैव इज दिस OH2+. उसके बाद आपका दूसरा स्टेप क्या है कि दूसरा स्टेप आपका क्या है, फ्यूरान रिंग हमें पता है अटैक कर रही है. सो दिस इज नथिंग बट अ काइंड ऑफ एन इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है. सो इट इज अटैकिंग दिस साइड एंड दिस डबल बॉन्ड इज लाइक मूविंग. हम इसका टोटल कट प्रूव गिन सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6. ठीक है, मतलब 1 और 6 मेंबर हमारी रिंग बन रही है, और 6 मेंबर रिंग के साथ हमारी ये 6 मेंबर रिंग और अटैच है. सो वी आर डायरेक्टली गोइंग इन टू दी फाइनल, हमको डायरेक्टली हमारा कंपाउंड मिल रहा है यहाँ पे. सो व्हाट वी आर फॉर्मिंग इज दिस पर्टिकुलर कंपाउंड, यहां पर हाइड्रोजन, सॉरी दिस इज व्हाट वी आर गेटिंग. ओके, और लास्ट स्टेप हमारा क्या है कि दिस इज कमिंग बैक टू गिव यू द फाइनल प्रोडक्ट. प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड और इजी क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है.
इसके बाद हम बात करते हैं हमारी लिथिएशन की, ऑर्थोलिथिएशन की। लेट अस सपोज अगर हम अपने फ्यूरान को अगर हम ट्रीट करें अगर हम एनबोटिल लिथियम के अंदर एनबोटिल लिथियम से, ठीक है, व्हाट इट बेसिकली डज द लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑन ऑक्सीजन इट कोऑर्डिनेट्स टू द लिथियम के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं। सो व्हाट इज हैपनिंग इज बेसिकली इस तरह का कुछ तो कोऑर्डिनेशन आपका हो रहा है लिथियम आयन के साथ, और लिथियम आयन के साथ जब कोऑर्डिनेट हो रहा है लिथियम के साथ क्या है आपका ब्यूटाइल ग्रुप अटैच है। सो व्हाट दिस ब्यूटाइल इज डूइंग इज इट इज एब्स्ट्रैक्टिंग दिस पर्टिकुलर प्रोटॉन। सो एज अ रिजल्ट ऑफ व्हिच व्हाट वी आर जनरेटिंग इज दिस कार्बेनियन, और उसके बाद अगर आप इसमें कोई भी इलेक्ट्रोफाइल डालेंगे सो व्हाट यू विल गेट इज एन सब्स्टिट्यूशन एट टू पोजीशन। सो जब भी हमको हम फ्यूरान के अंदर ब्यूटाइल लिथियम या बेस डालते हैं इट इज ऑलवेज द टू पोजीशन वेयर द ऑर्थोलिथिएशन इज इन अ वे दिस इज ऑर्थो दिस पोजीशन इज ऑर्थो टू ऑक्सीजन दैट इज द रीजन आई एम सेइंग द ऑर्थोलिथिएशन। तो इस तरह से व्हाट यू कैन फॉर्म इज अ लिथिएशन। सिमिलरली आप थायोफीन के अंदर भी ऐसे कर सकते हैं, थायोपीन का केस भी सिमिलर ही है। ओके, सो इफ यू हैव थायोपीन हियर यूजिंग ब्यूटाइल लिथियम यू कैन ऑल्सो जनरेट द ऑर्थो लिथियम आयन, और अगर वेरियस न्यूक्लियोफाइल अगर हम किसी से ट्रीट करेंगे सो यू विल गेट द डिजायर्ड प्रोडक्ट। इसके एक दो एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल देख लेते हैं जो बुक के अंदर दिया हुआ है। आपका ये वाला एग्जांपल है, here what we have is a furan, so what you are treating it with butyl lithium and ether, we can clearly understand under this condition what you are generating is a carbenion at this particular position. And this carbenion is undergoing SN2 substitution to give you इसके ऊपर sorry SN2 substitution to give you this particular compound. आपको ये compound मिल रहा है, so this is your A. नेक्स्ट स्टेप बहुत इंटरेस्टिंग है, व्हाट दे आर कैन डूइंग इज इन हाइड्रोलिसिस। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है वन दिस फ्यूरॉन्स वन आर मास सोर्स ऑफ 1,4-diketone मास सोर्स ऑफ 1,4-diketone। सो जब आप इसको हाइड्रोलिसिस करते हैं व्हाट यू आर जनरेटिंग इज दिस 1,4-diketone 1,4-diketone आपने जनरेट किया, सो दिस इज गोइंग टू बी योर बी, सो दिस इज बी। इंटरेस्टिंग, अब आप इसको बेस से ट्रीट कर रहे हैं, दे आर नॉट स्पेसिफाइड मतलब कौन सा बेस, बट वी कंसिडर एक तरह का आपका क्या है साइक्लाइजेशन इंटरमॉलिक्यूलर साइक्लाइजेशन ही होगा बेस से ट्रीट कर रहे हैं। सो व्हेन यू ट्रीट इट विद द बेस व्हाट यू जनरेट इज बेसिकली बेस जैसे आप यहां कार्बेनियन जनरेट करते हैं एंड दिस कार्बेनियन अटैक्स हियर एंड इट अंडरगोस डीहाइड्रेशन टू गिव यू दिस पर्टिकुलर कंपाउंड। अब इसका मैकेनिज्म प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं, सो दिस इज गोइंग टू बी द प्रोडक्ट ऑफ दिस रिएक्शन। सो दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन फ्रॉम द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू एज वेल, स्ट्रेट फॉरवर्ड केमिस्ट्री जो कि यहां हो रही है। नाउ वी आर गोइंग टू लुक एट मोर रिएक्शन। अब तक तो हमने जो भी बात करी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ऑर्थोलिथिएशन इन सबके बारे में, व्हाट अबाउट द न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। हमने देखा कि जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन आसानी से इस पर हो जाती है तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करना पायरोल्स पे काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। सो व्हाट आर द वेज दैट वी कैन डू इन ऑर्डर टू मेक श्योर दैट दे अंडरगो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, वो करने के लिए हमें इस पे थोड़े से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाते हैं लगाने पड़ते हैं, वो देखते हैं कैसे। एज आई सेड दैट द न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस जब भी हम बात करते हैं पायरोल की फ्यूरान की या थायोफीन की इट इज वेरी वेरी रेयर, दे रेयरली अंडरगो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सो व्हाट दे नीड इज बेसिकली दे नीड एन एक्टिवेटिंग ग्रुप। अब आप एक्टिवेशन कैसे करेंगे, आप मॉलिक्यूल के अंदर आप इंट्रोड्यूस करेंगे ग्रुप्स लाइक NO2, ग्रुप्स लाइक कार्बोनिल, ग्रुप्स लाइक सल्फोनिल, इनका रोल क्या है, दीज आर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स, हमको पता है कि ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स हैं। सो व्हाट दे डू दे विड्रॉ द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फ्रॉम द मॉलिक्यूल, एज अ रिजल्ट ऑफ विच वो क्या करते हैं उनको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट करते हैं ताकि उनके ऊपर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो जाए। ठीक है, अब हम इस वाले एग्जाम्पल की बात करेंगे, ये वाला एग्जाम्पल ऑलरेडी मेरे ख्याल से नेट या गेट दोनों में से एक में ऑलरेडी दे हैव आस्क्ड दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। सो व्हाट वी हैव इज दिस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल एंड वी आर ट्रीटिंग विद सोडियम इथॉक्साइड। सोडियम इथॉक्साइड हमको पता है इट इज अ बेस। सो व्हाट इज हैपनिंग, व्हाट वी हैव इज अ टू एसिडिक ग्रुप एंड दिस इज द एसिडिक हाइड्रोजन दैट इज प्रेजेंट। हमको पता है कि पहला स्टेप क्या होगा इज द एब्स्ट्रैक्शन ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रोटोन इन दिस रिएक्शन। सो इट एब्सोल्युटली डज दैट, प्रोटोन आपका निकल गया। So, what you have is this pH. जैसे कि हम इस मॉलिक्यूल के अंदर भी हम देख सकते हैं कि एक्टिवेशन क्या है, दिस इज अ पायरोल राइट,
पायरोल के बाद अब उसने क्या लगा दिया, इस पोजीशन के ऊपर उन्होंने कार्बोनिल लगा दिया और इस पोजीशन पर सल्फोनाइल लगा दिया, मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, इनकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींची जा रही है ताकि रिंग के ऊपर अटैक हो सके। सो आपका जैसे ही ये आपका जनरेट हुआ यहां पर नेगेटिव चार्ज, जैसे CO2Me, सो व्हाट यू हैव जनरेटेड इज अ नेगेटिव चार्ज है क्योंकि आपके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो अब क्या कर रहा है यहां पर, दिस इज गोइंग एंड दिस अटैक्स दिस रिंग, क्यों, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। सो इट मूव्स हियर, दिस कम्स हियर, इट कम्स हियर, सो व्हाट यू फॉर्म इज 1 2 3 4 5, ठीक है, फाइव मेंबर आपका रिंग बन जाएगा यहां पर। सो व्हाट यू फॉर्म इज दिस, यू हैव SO2Me, ये बॉन्ड आपका यहां मूव हो गया और यहां पर आपका क्या है CO2Me एंड हियर व्हाट यू हैव इज दिस and you have this at O minus, okay? So अब इसके बाद क्या होता है, next step, this O negative, this comes back, this comes here, it this, and हमको पता है कि sulfonyl group is a good leaving group as well. So what do you form is this particular pyrrole. So ultimately अगर आप एक तरह से देखा जाए, अगर आप इसको समझने की कोशिश करें, तो आपने क्या किया है, आपने इस पूरे के पूरे ऑपरेशन के अंदर आपने न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन किया, दिस इज अ न्यूक्लियोफाइल दैट यू हैव जनरेटेड एंड यू हैव एडेड दैट न्यूक्लियोफाइल ऑनटू द पायरोल सिस्टम, जो कि काफी रेयरली न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन जाते हैं। अब बुक के अंदर तो यहीं तक दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन आपसे एक स्टेप फर्दर अगर मैं बोलूं कि अगर कोई बोले आपको इसका हाइड्रोलिसिस दे दें, तो हमको पता है कि व्हाट यू हैव इज अ डाइमिथाइल मेलोनेट यहां पर है, दे अंडरगो इजीली अंडरगो डीकार्बोक्सिलेशन, सो व्हाट यू आर गोइंग टू गेट इज दिस, तो जो आपको कंपाउंड मिलेगा इट इज गोइंग टू बी एसिड एट दिस पोजीशन। ये चीज आपको, ये छोटी माइन्यूट डिटेल्स होती है जो आपको पता होनी चाहिए इस पर्टिकुलर, सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एग्जांपल व्हिच आई सेड हैज ऑलरेडी बीन आस्क्ड। नाउ वी आर गोइंग टू लुक एट द अदर रिएक्शंस लाइक डिसऑर्डर रिएक्शंस ऑफ पायरोल फ्यूरान एंड थायोपी, वो देखते हैं। सो नाउ वी आर गोइंग टू लुक एट द disordered reaction of 5-membered hydroxycles. So in these 5-membered hydroxycles, they act as a diene to undergo disordered reaction. So आपको जो पहला example है, पहला example हमने के लिए pyrrole which has been protected as a bock. So this is a very important example and I'm sure this question has already been asked in exam many times. So but here what we have is an alkyne having aryl sulfonyl group. Okay. सिंपल डील ऑर्डर रिएक्शन आपका इधर हो रहा है, ये इधर मूव होगा एंड ये इसके ऊपर एड हो जाएगा। सो बट यू हैव 1 2 3 4 5 6, सो देयर आर टोटल 6 एटम इन्वॉल्व और आपका जो ये नाइट्रोजन है बीच में, सो दिस द कंपाउंड दैट वी आर गोइंग टू गेट इज गोइंग टू बी अ ब्रिज्ड कंपाउंड जो हमको मिलेगा। सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू फॉर्म, इट इज एन बॉक, ठीक है। अगर हम इसको ये समझ के चले, हमारा 1 और 2 ये है 1 2 3 4 5 6, ठीक है, जैसे कि मैंने बोला 1 पे हमारा ये था, 2 पे हमारा ये था, तो हम 2 के ऊपर ये लगा देते हैं अपना SO2Ar लगा देते हैं, 3 हमने ये लिया, ठीक है। अब क्लियरली देख सकते हैं 3 के साथ हमारा क्या है कि नाइट्रोजन अटैच है और यहां पर 6 के साथ हमारा नाइट्रोजन अटैच है, तो हमारा अटैचमेंट एकदम सही है और बॉन्ड हमारा ये वाला कहां मूव हुआ था, 4 और 5 के बीच में, सो दिस इज द बॉन्ड दैट मूव बिटवीन 4 एंड 5, सो द कंपाउंड ए इज गोइंग टू बी दिस पर्टिकुलर कंपाउंड। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, हम हाइड्रोजनेशन कर रहे हैं, हम हाइड्रोजन से क्या कर रहे हैं, हमको क्लियरली पता है वन ऑफ द डबल बॉन्ड वी आर रिड्यूसिंग, इसके अंदर हमारा बॉक को कुछ नहीं होगा अंडर हाइड्रोजनेशन कंडीशन, हमको पता है हमारा सल्फोनाइल ग्रुप को कुछ भी नहीं होगा अंडर हाइड्रोजनेशन कंडीशन, सो दे आर गोइंग टू रिमेन अनटच। सो आउट ऑफ दीज टू डबल बॉन्ड कौन सा वाला डबल बॉन्ड हमारा रिड्यूस होगा, इट इज दिस आइसोलेटेड डबल बॉन्ड विच इज रिड्यूस्ड बिकॉज दिस इज नॉट कॉन्जुगेटेड, दिस इज एन आइसोलेटेड डबल बॉन्ड अंडर हाइड्रोजनेशन कंडीशन, आइसोलेटेड डबल बॉन्ड्स आर इजीली रिड्यूस्ड। सो जो प्रोडक्ट जो आपको मिलेगा वो प्रोडक्ट आपको ये मिलेगा इस केस के अंदर, सो यू हैव इज दिस वन एंड बॉक, ओके, सो दिस इज गोइंग टू बी योर बी। नाउ व्हाट अबाउट सी, यहां पर आपने क्या लिया है कि पिरिडीन लिया हुआ है, सॉरी यहां पर मैं कूल ओएमई है, सो व्हाट यू हैव इज अ पिरिडीन एंड यू आर एडिंग एनबोटिलिथियम, हमको क्लियरली पता है कि अगर एनबोटिलिथियम है तो हमारे यहां पर क्या होगा, लिथियम हैलोजन एक्सचेंज हो जाएगा, सो सी इज गोइंग टू बी दिस वन, इट इज दिस ओएमई और हमारा यहां क्या हो गया, हमारा लिथियम, लिथियम हैलोजन एक्सचेंज। और जैसे ही आपका लिथियम बना, सो इन्होंने क्या किया है कि यहां पर ये बी लिया, लिथियम जनरेट किया, इन दोनों को ऐड कर दिया, मतलब इसको यहां पे ऐड करा,
So what is going to happen? This is going to attack on this one in a conjugate manner. So this attacks here in a conjugate manner. So the product that you are going to get for this particular reaction is this one. That is N, this Boc, okay. This is SO2Ar, and here what you are going to have is pura ka pura pyridine ka jo hai hamara. This is N. OMe. Okay, so this is going to be the product of this particular reaction. अब इसके अंदर आपके क्या-क्या variation हो सकते हैं? What are the variations that were possible? जैसे कि आपको अगर याद हो तो मैंने आपको clearly बताया था कि pyridine के case के अंदर these OMe, so they behave nothing but more like an ester. तो अगर मान लीजिए कि इस केस के अंदर आपका एक बी जनरेट हुआ, ठीक है, इसने इसके अंदर बोल दिया कि चलो हमने इसके अंदर क्या डाला, हमने बॉक डाल दिया, इसको हमने क्या डाला, टीएफए डाल दिया. टीएफए के बाद हमको पता होता कि हमारा ये बनेगा टीएफए, सो बट वी आर जनरेटिंग इज दिस एनएच. टीएफए जनरेट हुआ एनएच एसओ टू एआर, और उसके बाद उन्होंने बोला कि हमने डायरेक्टली हमने ये वाला स्टार्टिंग मटीरियल डाल दिया, मतलब ये वाला स्टार्टिंग मटीरियल डाल दिया, इन दोनों का रिएक्शन करवा दिया. मैंने क्लियरली बोला था कि इस केसेस के अंदर जो ये एन है ये डायरेक्टली यहां अटैक करेगा, क्योंकि क्योंकि दिस बिहेव्स मोर लाइक एन एस्टर. सो आपका जो प्रोडक्ट होता इस केस में वो ये होता. सो इसी से आप समझ सकते हैं कितने सारे क्वेश्चन बन सकते हैं और कितना इंपॉर्टेंट होता है आपको बेसिक्स को याद रखना. बेसिक्स को अगर आप याद रखेंगे तो कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं होगी. सो दिस इज गोइंग टू बी द प्रोडक्ट ऑफ दिस रिएक्शन. अगर आप इस स्टार्टिंग मटेरियल को लेंगे और उसके अंदर ये ऐड कर देंगे, ये सारा होने के बाद, ये जस्ट मैंने मेड अप क्वेश्चन था जस्ट आपको समझाने के लिए कि आउट ऑफ द सेम कॉन्सेप्ट किस तरह से हम डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस निकाल सकते हैं. ठीक है, नाउ वी आर गोइंग टू लुक एट द डिसॉल्डर रिएक्शन ऑफ फ्यूरॉन विद मैलिक एनहाइड्राइड. ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है जो आपको याद भी रखना है, क्योंकि जब हम रिएक्शन करते हैं फ्यूरॉन का, फ्यूरॉन का रिएक्शन करते हैं डिसॉल्डर हम मैलिक एनहाइड्राइड के साथ, सो इसके अंदर हमको दो प्रोडक्ट मिलते हैं, सेम है आपका. सो अगेन द रिएक्शन दैट इज हैपनिंग इट इज द सेम 2+2 हियर. सो व्हाट वी हैव इज दिस एंड वी हैव इज दिस. ओके, सो दिस इज अवर एक्सो प्रोडक्ट. और हमारा दूसरा वाला क्या है, अगर हम इसको करेंगे so this is going to be our endo product. In the case of furan, furan ke case mein jab bhi hum isse react karte hain, the exo product is thermodynamically controlled or thermodynamically favored. So this is exo product which is thermodynamically favored. जबकि जो endo product होता है it is kinetically favored. ये एक चीज जो आपको याद रखनी पड़ेगी. ठीक है, तो हमें वैसे हमने जो नॉर्मली पढ़ाया हमने यही पढ़ाया कि endos are more stable than the exo and endo are the thermodynamically stable because of the secondary overlap between this carbonyl के orbital और ये pi के double bond के orbital के बीच में उनके overlap की वजह से. लेकिन इस केस के अंदर ऐसा नहीं होता. इस केस में आपका जो एंडो प्रोडक्ट होता है इट इज फॉर्म्ड अप्रोक्सीमेटली 500 टाइम्स फास्टर. जबकि अगर इसको हम एक बोलेंगे सो दिस इज फॉर्म्ड अप्रोक्सीमेटली 500 टाइम्स फास्टर एंड दिस हैज द एनर्जी इफ आई एम नॉट रॉन्ग 1.9 किलो कैलोरी पर मोल मोर स्टेबल. सो हमारा जो एक्सो प्रोडक्ट होता है दिस इज 1.9 किलो कैलोरी मोर स्टेबल देन द एंडो प्रोडक्ट. सो जस्ट कीप दिस पर्टिकुलर थिंग इन योर माइंड. ये आपको याद होना चाहिए क्योंकि ताकि अगर एग्जाम में अगर पूछा जाए कि दोनों के रिएक्शन से विच इज thermodynamically more stable, you should know it is the exo which is more stable in this case. Now what about the thiophene? Thiophene के case के अंदर आपका क्या होता है? Thiophene के case के अंदर these lone pair of electrons जो कि aromaticity में involved होते हैं, they make it hard for a simple thiophene to undergo disorder reaction. तो उसको हम avoid करने के लिए क्या कर सकते हैं? इसको oxidation कर सकते हैं. सबसे पहले thiophene को हम क्या कर सकते हैं? सल्फोन बना सकते हैं और इसको फर्दर ऑक्सीडाइज करके हम क्या कर सकते हैं? सल्फोक्साइड बना सकते हैं, फिर इसको हम सल्फोन बना सकते हैं इसको फर्दर ऑक्सीडाइज करके. एंड इट इज दीज सल्फोन के अंदर ये जो डबल बॉन्ड है दे बिहेव्स एज एन डाइन, परफेक्ट डाइन की तरह हम बिहेव करते हैं. नाउ लेट अस सपोज अगर मैं इसका रिएक्शन कर रहा हूं किसी भी एल्काइन के साथ,
डील्स ऑर्डर रिएक्शन करा, सो द प्रोडक्ट आई कैन क्लियरली सी डील्स ऑर्डर का प्रोडक्ट मेरा ये बन गया, दिस वन, सो हियर व्हाट आई हैव इज एन एक्स. इस रिएक्शन के अंदर अब ड्राइविंग फोर्स क्या होता है, इस रिएक्शन का ड्राइविंग फोर्स है इज द एलिमिनेशन ऑफ SO2 गैस. और मैंने 50,000 बार अपनी वीडियोस में बोला है, व्हेनेवर यू हैव दीस सच न्यूट्रल मॉलिक्यूल और गैसेस आर रिलीजिंग इन फ्रॉम द रिएक्शन, दे ड्राइव द रिएक्शन टू द फॉरवर्ड डायरेक्शन. सो जब इसका एलिमिनेशन होता है, सो दिस मूव, दिस कम्स हियर एंड दिस बॉन्ड ब्रेक्स, सो व्हाट यू फॉर्म इज एन बेंजीन, इट्स अ सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन. So this could be one of the best method to form various substituted benzene. Depending upon जो भी आप alkyne से start करें, वो group यहाँ पर आ जाएगा. So this is very very important. Apart from that, you have like alpha pyrones as well. जिनके reaction है, what are alpha pyrones? Alpha pyrones are these cyclic anhydrides, which are dienes. So when they undergo Diels Alder reaction, इस केस के अंदर भी सेम है आपका. So it is like this, you can like this, right, like this one. So what you have is this alpha pyrones here, here you have R, you have R here, and you have oxygen here. इस केस के अंदर भी आपका ड्राइविंग फोर्स क्या है, इस केस में आपका ड्राइविंग फोर्स है इज द एलिमिनेशन ऑफ CO2 फ्रॉम द रिएक्शन, सेम. सो दिस कम्स हियर, दिस मूव्स हियर एंड इट लीव्स. So what you form is a disubstituted benzene. So this could. This was pretty much about the five-membered heterocyclics that has been discussed in this chapter. इसके बाद हम अब बात करेंगे imidazole और जो दूसरी चीजें discuss करी गई हैं इस chapter के अंदर. I hope you like the videos. If you have any confusion, you can always drop me a message in the comment section or you can write me an email. Thanks a lot for watching the video. Have a good day. Bye.